तो हेलो गाइस, वेलकम माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल कीड़ा। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा मिर्ज़ापुर 2 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, मिर्ज़ापुर 2 आज आ चुकी है और काफ़ी लोगों को मिर्ज़ापुर 2 में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। जी हाँ दोस्तों, या तो उनका साउंड ठीक से चल नहीं रहा है या फिर उनके वीडियो में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है। तो दोस्तों, इस वीडियो में यही बात बताऊँगा कि आप मिर्ज़ापुर 2 के एपिसोड्स में साउंड का प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करें। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, कुछ कॉपीराइट इश्यू के कारण मैं आपको वीडियो तो नहीं दिखा सकता, लेकिन अगर आपके अंदर ये कोई ऑडियो फॉर्मेट वाली प्रॉब्लम आ रही है तो दोस्तों मैं इसे अमेक्स प्लेयर में कैसे फिक्स करोगे ये चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको सिंपली अपना जो अमेक्स प्लेयर है उसे अनइंस्टॉल कर देना होगा दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आपको जो अपना अमेक्स प्लेयर है उसे अनइंस्टॉल कर देना है। अनइंस्टॉल करने के बाद दोस्तों मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है, आपको वहाँ से अमेक्स प्लेयर को डाउनलोड कर लेना है। तो दोस्तों, डिस्क्रिप्शन से लिंक से आपको अमेक्स प्लेयर डाउनलोड करने के बाद सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। तो दोस्तों, मैं आपको पहले बता दूं, ये अमेक्स प्लेयर का ओल्ड वर्जन है। इससे आपकी जो ऑडियो प्रॉब्लम आ रही है, साउंड जो आपको नहीं चल रहा है वो ठीक से चलने लग जाएगा दोस्तों अगर आपने अभी मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, ये इंस्टॉलिंग होने में थोड़ा टाइम ले रहा है, लेकिन दोस्तों इससे क्या होगा कि आपकी जो भी ऑडियो प्रॉब्लम आ रही है वो एकदम फिक्स हो जाएगी। तो दोस्तों, अभी आपको अपना अमेक्स प्लेयर स्टार्ट नहीं करना है। आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दिया अमेक्स AIO जिप नाम की, आपको इसे सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपको अपने अमेक्स प्लेयर पर जाना होगा। अमेक्स प्लेयर जाने के बाद दोस्तों आपको साइड में 3 डॉट दिख रहे हैं, उस पर जाकर सेटिंग में जाना है दोस्तों। सेटिंग में जाने बाद डिकोडर पर जाना होगा। डिकोडर पर जाने के बाद दोस्तों आपको जो लास्ट दिख रहा है उस पर जाना है और दोस्तों ये अमेक्स AIO जिप यहाँ पर आपको डाउनलोड किया था उस पर क्लिक करना है। क्लिक करके दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं रिस्टार्टिंग ऐप टू रिलोड कोडेक, ओके कर देना है दोस्तों। ओके करने के बाद दोस्तों अब आपको अपना अमेक्स प्लेयर वापस स्टार्ट करना है दोस्तों। तो दोस्तों आपकी जो भी साउंड वाली प्रॉब्लम आ रही थी वो फिक्स हो जाएगी दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ स्टार्ट करके। दोस्तों मैंने यहाँ पे देख सकते हैं, ये नहीं मेरा मिर्ज़ापुर। दोस्तों मैंने मिर्ज़ापुर ब्लर इसलिए किया क्योंकि काफ़ी कॉपीराइट इश्यू होते हैं जिसके कारण मेरा वीडियो टेक डाउन हो सकता है, इसलिए मैंने अपनी स्क्रीन को ब्लर किया है। तो दोस्तों इससे आपकी जो भी साउंड की प्रॉब्लम होगी वो एकदम फिक्स हो जाएगी दोस्तों। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आए तो दोस्तों आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।